बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दौरान हमल आपकी सेहत और एहतियात आमले के मुरब्बे का एक दाना कुटली निकालकर चांदी के वर्क में लपेट कर खाए इंशाल्लाह हमल महफूज रहेगा दौरान हमल अगर पेट में दर्द हो या हाजमा खराब हो सफेद जीरा ले दो ग्राम सौंठ ले छः ग्राम काला नमक ले तीन ग्राम तीनों चीजों को पीस कर पाउडर बना लें दिन में दो मरतबा लें दुरान हमल अगर दांतों और मसूड़ों में दर्द हो तम्बाकू काली मिर्च और नमक ले बराबर मकदार में पीस लें और दांतों मसूड़ों पर लगाए इनशाला आराम आ जाएगा दुरान हमल कॉन्स्टिपेशन का मसला हो जाता है एक कप गरम दूध में लाल शक्कर मिक्स करके पिए

कब्ज सर दर्द कशी बदहजमी गैस कमजोरी नहीं होगी और बच्चा भी सेहतमंद होगा दौरान हमल दिल की धड़कन तेज हो तो सेब और आंवले का मुरबा चांदी के वर्क में लपेट कर खाएं तबीयत बेहतर हो जाएगी हमल के तीन माह बाद दो चम्मच रोजाना नारियल का जूस पिए बच्चा सेहतमंद होगा हमल के दौरान खजूर सेब का इस्तेमाल जरूर करें हल्की फुल्की वॉक को प्रोटीन में लाएटिव रहे में का इस्तेमाल बहुत ज्यादा न करें मॉनसून में घर से बाहर जाते हुए जॉगर्स पहनें, फ्रूट का इस्तेमाल ज्यादा करें मगर अच्छे से धोकर चाय कॉफी मिर्चें, घी पान मसालेदार अशिया से परहेज करें खाने में आयरन वाली सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा करें। दौरान حمل अक्सर सीने में जलन की शिकायत रहती है। ठंडा दूध छोटे-छोटे घोंट लेकर पिएं। तरबूज का मौसम हो तो दिन में एक मर्तबा तरबूज जरूर खाएं। ज्यादा पेशाब आने की सूरत में पानी ज्यादा पिएं। वजन उठाने और झुककर काम करने से परहेज करें।